सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों यहाँ पे Samsung Galaxy S8 और आने वाले S9 का एक कजन ब्रदर मेरे पास में है, जो कि है ये आने वाला लीगू का फोन जिसका नाम है लीगू S8। तो आइए करते हैं इस वीडियो में इसकी अनबॉक्सिंग, लेते हैं कुछ मजे, देखते हैं कि भैया फोन क्या है और कैसा है। और ये फोन बेसिकली मिलने वाला है आप में से किसी एक व्यूअर को, तो आप कर दो इस वीडियो को लाइक, कर दो इस वीडियो को शेयर, नीचे अपना एक कमेंट छोड़ दो, बता दो कि आपको इस फोन में क्या जमा और क्या नहीं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरुजी। चलिए शुरू करते हैं। तो देखो भैया, ये है हमारे पास में बॉक्स इस लीगू S8 का, और यहाँ पे आपको पीछे मिल जाती हैं कुछ हाइलाइट्स इसी फोन के बारे में। अब यहाँ पे ये जो कंपनी है ना, लीगू, डूजी और ब्लूबो वगैरह, ये बेसिकली दोस्तों कॉन्सेप्ट जो है वो उठाती हैं अपने सैमसंग वगैरह से। तो देखते हैं कि क्या है इस फोन में। जो मेन हाइलाइट्स है वो तो ये है कि यहाँ पे भैया स्क्रीन है वो है 5.72 इंचेस का, और ये आता है 18:9 एस्पेक्ट रेशियो के साथ में। जो रेजोल्यूशन है वो है HD+, 1.5 गीगाहर्ट्ज का क्वाड कोर, बोले तो MediaTek का 6750T प्रोसेसर। फ्रंट कैमरा भैया ड्यूअल है 8+2, रियर भी ड्यूअल है 13+2, और ड्यूअल सिम है, और 3GB रैम, 32GB रोम और 2940 mAh की बैटरी वगैरह है। तो यहां पे दोस्तों देखते हैं कि भैया बॉक्स में क्या इन्होंने तीर मार दिया है। खोलते ही मिलता है सामने ये फोन लीगू का S8। इसके ऊपर रखते हैं साइड में, पहले बात कर लेते हैं कि बाकी और क्या मिलता है बॉक्स में। तो डब्बे जो है उसमें सबसे पहले आपको मिल जाता है यहाँ पे एक ईयरफोन। तो ये जो ईयरफोन है ये है कुछ ऐसे, एक ही होते हैं चाइना वाले, सबके सब सेम टू सेम। उसके अलावा यहाँ पे जो चार्जर है वो कैसा है, तो भैया यहाँ पे आपको मिलता है ये एक चार्जर। फास्ट चार्जर तो होगा नहीं, इसके बस की बात नहीं होगी फास्ट चार्जिंग। जो रेटिंग है वो है 5 वोल्ट 2 एम्पियर की, जैसे देख सकते हैं यहाँ पे। और इसके अलावा यहाँ पे क्या मिलेगा हमको, मिलेगा कोई केस, कोई कवर। भैया फोन लिया है लीगू का तो इतना तो मिलना चाहिए हमको। तो यहाँ पे है हमारे पास, ठीक है, सिम इजेक्टर टूल। और इसके अलावा यहाँ पे है, क्या बात है, फ्लैट स्टाइल की USB टू माइक्रो USB केबल। डिजाइन तो काफी अच्छा है केबल का, लेकिन टाइप सी दे नहीं पाए बेचारे। उसके अलावा यहाँ पे भैया कुछ बेसिक पेपर वर्क है, और साथ में मिलता है एक केस जो कि है TPU स्टाइल का, एटलीस्ट फोन को बचा लेगा। लेकिन जो इंटरेस्टिंग पार्ट है वो है हमारे पास में ये फोन, और यहां पे सबसे इंटरेस्टिंग चीज तो क्या लिखा हुआ है, अनस्टॉपेबल फुल स्क्रीन। मतलब भैया कोई तो रोक लो, कोई तो पकड़ लो, ये रुक नहीं रहा है भैया, एकदम स्क्रीन जो है वो है अनस्टॉपेबल। इसके अलावा डिजाइन जो है वो कुछ ऐसा है पीछे से। तो ये जो सैमसंग S9 प्लानिंग कर रहा है इस साल लेके आने की कि भैया ड्यूअल कैमरा लगाएंगे, फिंगरप्रिंट स्कैनर नीचे लगाएंगे, तो वो काम कर दिया पहले ही लीगू ने, मार दिया तीर। हटाते हैं ऊपर से इस फिल्म को एक बार, तो स्क्रीन प्रोटेक्टर आपको पहले से लगा हुआ मिलता है। और मजे की बात यह है कि सामने देख लो भैया फ्लैश भी है। मतलब यार क्या क्या काम करते हैं चीनी लोग। जो प्राइस है इस फोन की वो है कुछ $120 के आसपास। ये हो गया पावर्ड बाय एंड्रॉइड, और मेरे ख्याल से कोई सेटअप आएगा नहीं, या क्या पता आ भी सकता है, बिकॉज मोस्टली इन केसेस में इन फोन में जो होता है सीन वैसा होता है कि भैया डायरेक्टली सीधा फोन ऑन ही होता है। क्या बात है, देखो एनिमेशन देखो, बस इसमें मजे लो। स्क्रीन जो है ना वो इसकी फोटोज अगर आप देखते हो इसकी वेबसाइट पे जाके, जहां पे बिकता है ये ऑनलाइन, तो मतलब ऐसा लगाते हैं कि मतलब यहां तक स्क्रीन है, पूरा नीचे ऊपर सब तरफ स्क्रीन। लेकिन एक्चुअली देख लो अब क्या है भैया। हालांकि ठीक है यार, अभी 7500 का फोन है तो उसके हिसाब से जज करना पड़ेगा, लेकिन जो डिजाइन है वो डेफिनेटली प्रीमियम लग रहा है। पीछे की तरफ जो ड्यूअल कैमरा दिए हुए यहाँ पे, और पता नहीं क्या क्या। ऑन तो हो जाओ मेरे भाई। स्क्रीन तो यार ठीक ही लग रहा है। इंडियन कंपनी ऐसा काम पता नहीं क्यों नहीं करती। ये देखो फिंगरप्रिंट देखते हैं कैसे काम करता है। तो स्क्रीन जो है आपको मिलता है 18:9 एस्पेक्ट रेशियो वाला, ड्यूअल कैमरा आगे, ड्यूअल कैमरा पीछे, और फिंगरप्रिंट स्कैनर यहाँ पे है ही पीछे। ड्यूअल कैमरा में कैमरा एक बार ऑन कर देख लेते हैं। तो ये जो कैमरा है ये ऐसा आता है, और इसमें मोड मिलता है कि हमको पोर्ट्रेट वाला, ये है ना ब्लर वाला मोड। एक फोटो क्लिक करके देखते हैं कि इसका ब्लर कैसे काम करता है, क्योंकि ये 2 मेगापिक्सल का कैमरा है। अच्छा जी, फोटो तो आई यार, कुछ तो इसने ब्लर लगाया, लेकिन इसका ब्लर काम नहीं आया। लगता है कि बस अजीब सा ब्लर लगा दिया साइड में, और नीचे की तरफ मेरे हाथ को ब्लर कर दिया इसने, अंगूठे को ब्लर कर दिया, फोन को ब्लर कर दिया। लेकिन ये है। और जो फ्रंट कैमरे का ब्लर है वो कैसा है, कैमरा हमने किया स्विच, ओके। ये देखो, अरे फ्रंट कैमरे का ब्लर देख लो, कोई तो देख लो। ये देखो,
ये ब्लर लगाया भाई ने, मेरी टी शर्ट को ब्लर कर दिया, सबको ब्लर कर दिया, केवल फेस पे फोकस रखा। पीछे एसी का वेंट जो है वो थोड़ा बहुत फोकस में है, और खैर 2 मेगापिक्सल वाला ब्लर ऐसे ही काम करता है। तो ये है भैया कैमरा लीगू का S8। बाकी फोन तो फोन ही है यार, मतलब चालू तो हालत में फोन है। और मजे की बात क्या है, ये ब्राउजर का आइकन देखो, ये कहां से उठाया हुआ है। ये है इंटरनेट एक्सप्लोरर वाला पुराने वाला आइकन। और क्या है इसमें, यहाँ पे वेदर, FM रेडियो, ऐप स्टोर, और ये इसमें क्या वो नहीं है क्या, प्ले स्टोर। अच्छा प्ले स्टोर इधर भी है और ऐप स्टोर अच्छा इनका लीगू का अपना होगा। और बाकी क्या है, एंड्रॉइड वर्जन कौन सा है वो एक बार चेक कर लेते हैं, इन्होंने कौन सा दिया है, अजीब सा रहता है। अच्छा एंड्रॉइड आपको मिलता है 7, तो ये तो नूगट है। लेकिन ये है भैया लीगू का S8 दोस्तों। आई थिंक कि आपको इंटरेस्टिंग लगी होगी ये वीडियो। और इस तरह के फोन बहुत सारे आते हैं यार, अभी इसका मतलब बिल्ड क्वालिटी देखूंगा तो ठीक ही लगती है। मोड़ के देखेंगे, चेक करें इसको। इतना तो मुड़ गया, अगर जोर लगाऊंगा तो कट कट की आवाज आ रही है, वो निकल जाएगा वरना कहीं हाथ से, तो इतना तो दिख ही रहा है आपको। तो एनीवेज ये था भैया लीगू का शार्क। पहले आया करता है इनका, बाद में नाम चेंज कर दिया, तो ये हो गया आपका लीगू का S8। अभी निकाल देंगे S9 और पता नहीं क्या क्या। तो उम्मीद दोस्तों है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, और फोन आप में से किसी एक व्यूअर को मिलेगा। मैं जो है वो भैया फोन ऑलरेडी 2 यूज करता हूँ, मेरे पास 2 ही होते हैं। तो जो भी मेरे पास में आते हैं इस तरह के फोन, तो वो होते हैं गिवअवेज आप सभी के लिए। तो आप इस बार भी इस फोन को ले सकते हो। कमेंट करो, बताओ कोई भी एक इंटरेस्टिंग बात आपके जो भी मन में हो, बस निकाल दो सामने बाहर लिख के। बाकी आप वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, और बताओ कि भैया क्या आपको जमा इस फोन में, क्या पता फोन आपको मिल जाए। रिजल्ट जो है निकालूंगा अगले हफ्ते, और वो आप देख पाएंगे टेकटॉक से किसी एपिसोड में, और या फिर आप देख पाएंगे, क्या बात है, मैं सही जगह देख के बात कर रहा हूं। तो भैया जो रिजल्ट्स हैं वो आने वाले हैं अगले हफ्ते, या तो मेरे ट्विटर फेसबुक पे, और या फिर आएंगे वो टेकटॉक्स में। तो आप देखते रहना, और ये फोन जो है वो मिल जाएगा आप में किसी एक को। ब्लर काफी कमाल लग रहा है यार, अच्छा क्या बात है। सेटअप भी देख लिया आपने, थोड़ा बहुत लीक हो गया है। तो दोस्तों बस ये थी वीडियो, उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी ही इंटरेस्टिंग वाली वीडियोस लेके आता रहता हूं। फिलहाल इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।